देखो ये रूम है, इस रूम के साथ हम लोग कंप्लीट वहाँ फ्लो करते हैं और इस फ्लो के दौरान वो हमारा ये नीचे इधर ही पूरा हमारा फाइल बन गया है। 6 फाइल हैं, इसके ऊपर ईयर बनेगा, इसके ऊपर पीसीसी हो गई है। अब इसके ऊपर फाइल कैप बनेगा, फाइल कैप वो बन गया है। ये पूरा फाइल कैप बनेगा, इसके ऊपर फिर पियर सॉफ्ट बनेगा। फिर इसके ऊपर हमें गडर रखे जाएंगे, स्लैब रखे जाएंगे। आप लोग वीडियो पे बने रहिए, मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा, आप लोग बने रहिए।